अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे है? सब ठीक ठाक है ना? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। आज आप लोगों को जो टिप्स देने जा रहा हूँ, ये एडवांस पैनल है। एडवांस पैनल कैसे डिसेबल, एनेबल और हिस्ट्री देखना है, कैसे डिसेबल करना है, कैसे एनेबल करना है और कैसे हिस्ट्री देखना है। बेसिक जो आपको चाहिए एक काम करने के लिए, वो बेसिक आपको अभी बताने जा रहा हूँ। चलिए देखते हैं अंदर। लॉक ओपन करके देखिए। देखिए हम जा रहा हूँ, कोई भी एक डिवाइस आपको दिखा रहा हो। पहले मेनू में जाना, फिर मेनू में जाने के बाद देखिए अभी पहले हम लोग डिटेल्स देख रहे हैं। इसमें कुछ डिवाइस डिसेबल करके रखा पहले से, ठीक है। तो वो डिवाइस को हम लोग चेक करना है कौन सा डिवाइस है। देखिए नीचे कुछ डिसेबल मन लिखा है, वो हम लोग देखेगा अभी। ये देखिए एरो में जाना है, जाके फिर नीचे देखना है। ओके, देखिए कुछ डिसेबल है इसमें हम लोग देख रहा हो 3 डिवाइस डिसेबल है। 27 लूप 1, 27, 28, 29, 27 ये एक स्मोक डिटेक्टर है, ठीक है। एक स्मोक डिटेक्टर है, क्योंकि पहले हम लोग देखेगा इसको कैसे ये चीज़ को कैसे हम लोग अभी एनेबल करेगा, फिर एनेबल करके फिर एक बार डिसेबल करके आपको दिखाएगा। ओके, इसमें से हम लोग निकाल जाते हैं। लूप 127 याद रखिएगा, डिवाइस नंबर याद रखना ज़रूरी है। ओके, फर्स्ट हम लोग मेनू में जाएगा। मेनू में जाने के बाद ये मेनू आ गया। देखिए इसमें हम लोगों को एनेबल में जाना है। ये एनेबल में जाएगा। ओके, एनेबल में जाने के बाद फिर इसको क्या करेगा, आया ऑप्शन। फिर इसमें जाना है, इनपुट्स में जाने के बाद देखिए आ गया जो डिसेबल है वो आ गया, ये आ गया। देखिए आ गया इसमें। तो अभी इसको 27 देखिए, ये 27 अभी डिसेबल में है ना। ये देखिए मेरा हाथ देखिए, इसमें इंटर में ये अभी एनेबल हो चुका। ओके, ये एनेबल हो गया। अभी फिर से डिसेबल करने के लिए इसमें से नहीं होगा, अभी हम लोग बाहर निकालना है। निकाल के फिर ऐसे अभी डिसेबल में जाना है। ओके, डिसेबल में जाने के बाद फिर जोन आया, जोन इनपुट्स आने के बाद इसमें बहुत सारा डिवाइस आएगा। इसमें हम लोग को चुनना है लूप 127। ओके, देखिए अभी हम लोग लूप 127 में जाएगा। ऑलरेडी इसमें डिसेबल है, वो पहले एक बार चेक करेगा। इसमें देखिए बहुत सारा आया। देखा लूप 1 का 1 2 3 4 है। इसमें से हम लोग 27 में जाना है। ओके, ये 27 आ गया। देखिए ये 27। ओके, ये 27 में ये 27 में जाना है। फिर इसको सिलेक्ट करना है। ये देखिए ये डिसेबल हो गया। ओके, वो डिवाइस फिर से डिसेबल हो गया। सॉरी, फिर इसमें से हम लोग निकल जाएगा। निकाल के
इसको फिर से अनेबल करके छोड़ देगा। ठीक है, ये देखिए डिजेबल इसका अनेबल, ओके अनेबल हो गया, ये देखिए अनेबल हो गया। अभी हम लोगों को जाना है हिस्ट्री में, इसमें से निकल जाएगा, हम लोग निकल के मेनू में आ जाएगा, मेनू में आके फिर व्यू में जाना है। व्यू में जाने के बाद अभी कौन सा आप चेक करना है, फायर, फॉल्स, अलार्म, कोई भी आप चेक कर सकते हैं। फॉल्स में जाइएगा, फॉल्स में जाने के बाद इसको दबाइए, ये देखिए इमीडिएट जो था उसका लोकेशन इसमें आ रहा है। फिर इसका अंदर जाना है, ये इसमें लूप्स ओपन सर्किट बोर्ड के फॉल था, थोड़ी देर पहले हम रिसेट कर दिया, वो फॉल्ट इसमें से बता रहा है। ओके, सेम सिस्टम से निकल जाए, स्केप डाल के निकल जाना। स्टेटस फिर से मेन मेनू में आ जाएगा, देखा फिर से मेन मेनू में आ गया। ओके भैया, थैंक यू फॉर वॉचिंग।